अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये सैमसंग A30 मॉडल है। कस्टमर बोल रहा है कि ये चलता चलता हैंग हुआ है और उसके बाद ये बंद हो गया है। ठीक है, ठीक है। और ये ना चार्ज हो रहा है और ना ही ऑन हो रहा है। तो आप इसको वॉल्यूम अप डाउन एंड पावर बटन को तीनों को प्रेस किए रखें तो ये रिस्टार्ट होगा, तो ये ऑन हो जाएगा। ये देख, ये मोबाइल का हल हो गया। जिस भाई का कोई मसला आ रहा है इस तरह वो हल कर सकता है इसका। और जी, आपको अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें, अपनी राय का इजहार करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।